ये भी आकर्षण है व्यक्ति की। क्यों? सेवा की विशेषता दाता कौन? वो व्यक्ति या बाप देता है। कौन देता है? कि वो व्यक्ति बहुत अच्छा है, अच्छा है, वो ठीक है, लेकिन जब कोई भी विशेषता को देखते, गुणों को देखते, सेवा को देखते, तो दाता को नहीं बोलो। लेवता वो व्यक्ति भी लेवता है, दाता नहीं है। बिना बाप के बनने के उस व्यक्ति में ये सेवा का गुण या विशेषता आ सकती है, आती है कि अज्ञान से ले आता है वो विशेषता। ज्ञान में होती है क्या? ईश्वरी सेवा की विशेषता अज्ञान में नहीं हो सकती। अगर अज्ञान में भी कोई विशेषता या गुण है भी, फिर भी ज्ञान में आने के बाद उस गुण में, विशेषता में अगर ज्ञान नहीं भरा तो वो विशेषता, वो गुण ज्ञान मार्ग के बाद इतनी सेवा नहीं कर सकता। नेचुरल गुण में भी ज्ञान बढ़ना ही पड़ेगा। तो ज्ञान बढ़ने वाला कौन? बाप। तो किसकी देन हुई? दाता कौन? तो आपको लेवता अच्छा लगता या दाता अच्छा लगता है? तो लेवता के पीछे क्यों बढ़ते? बहुत मीठा मीठा बोलते हैं बाप के आगे।
कुछ लगा नहीं, बिल्कुल नहीं। सिर्फ सेवा का दौरा, सेवा के कारण थोड़ा सा कह करके अपने को चुरा देते। लेकिन ये लगाव चाहे कौन का हो, चाहे सेवा का, लेकिन लगाव आज नहीं तो कल कहाँ ले जाएगा। पुरुषार्थ कोई को तो लगाओ, पुरानी दुनिया तक भी ले जाता, लेकिन मेजॉरिटी पुरानी दुनिया तक नहीं जाती है, वो थोड़ी जाती। मेजॉरिटी वो लगाओ उनको पुरुषार्थ में अलबेलेपन के तरफ ले जाते। फिर सोचते हैं कि ये तो थोड़ा बहुत होता ही है। फिर बाप को भी समझाने लगते हैं, कहती है बाबा आप तो साकार में हो नहीं। ब्रह्मा बाबा भी अव्यक्त हो गया और आप तो वही बिंदी ज्योति। अभी हम तो साकार में इतना मोटा सा शरीर है और शरीर से ही सब करना है। तो हम है साकार और आप हो आकार और निराकार। अभी साकार में कोई तो चाहिए। अच्छा बहुत नहीं, एक तो चाहिए, चाहिए ना। एक भी नहीं चाहिए, एक तो चाहिए। पीछे वाले सुनाओ, एक चाहिए। हाँ? देखना, बाप दादा तो कहते हैं एक चाहिए। हाँ? नहीं, नहीं चाहिए। बाप तो है ही, लेकिन साकार में देखो कई बार मन में कई बातें आ जाती, और मन भारी हो जाता है।
जब तक का मन को हल्का नहीं करते तो योग भी नहीं लगता। फिर क्या करें, क्या करें? पाप का भी कोई जगह ये, तो ऐसे टाइम पर भी क्या करें? मन पालिए और योग लगता नहीं है तो क्या करें? उल्टी नहीं करें, अंदर ही मचलता रहे। डॉक्टर्स लोग क्या कहते हैं? अगर पेट भारी हो जाए तो उल्टी करके निकालनी चाहिए या अंदर ही रखनी चाहिए? डॉक्टर क्या कहते हैं? हाँ, है डॉक्टर? हाँ, उल्टी करनी चाहिए ना, करनी चाहिए। और डॉक्टर भी कहता है उल्टी करनी चाहिए। अच्छा, ये तो वातानक है डॉक्टर। और आप सभी जो है वो मन के डॉक्टर हो तो धन्यवाद देते तो अपना जवाब दिए। अभी मन के डॉक्टर बताओ तो अगर मन में कोई उलझन हो तो क्या करे? कहाँ उल्टी करे? हाँ? बाबा के सामने उल्टी करे? कमरे में उल्टियाँ कर दिया। सोचो, पाप की आंखें उल्टी करेंगे? नहीं करेंगे तो कहाँ करें? कोई स्थान तो बताओ ना। हाँ, अच्छा। और अगर नहीं होवे तो बाप दादा तो बच्चों का तरफ लेते हैं कि उस समय तो कोई चाहिए जरूर। चाहिए नहीं? नहीं चाहिए कि चाहिए? अगर बाप सुनता ही नहीं क्या करें?
बच्चों की कंप्लेन है ना कि हम तो बाबा को सुनाया, बाबा ने सुनाई नहीं, जवाब ही नहीं दिया। फिर क्या करें? वास्तव में अगर दिल में परमात्म प्यार, परमात्म शक्तियां, परमात्म ज्ञान फुल है, जरा भी खाली नहीं है। तो कभी भी किसी भी तरफ लगाव या सने, कहीं कहते हैं लगाव नहीं है लेकिन सिर्फ अच्छा लगता है। तो इसको कौन सी लाइन कहें? लगाव नहीं है, अच्छा लगता है, तो ये क्या है? इतनी छोटी देवे अच्छा भले लगे, लगाव नहीं लेकिन अच्छा, उनसे बैठना, उनसे बात करना, उनसे सेवा कराना, वो अच्छा लगता है। तो ये झूठी देवी दे, पांडव बताओ दे, हाँ या ना बोलो जोर से। नहीं, जो समझते हैं थोड़ी देनी चाहिए। अभी संपूर्ण थोड़े बने, अभी तो पुरुषार्थ कर रहे, थोड़ी छुट्टी होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। माताएं बताओ, पोतरे दोतरे से बात कर लो। नहीं छूटी चाहिए। पीछे वाले स्त्र वाले बोलो छुट्टी दे, बाप दादा छुट्टी दे सकता है। देखो नहीं तो कल नहीं देंगे, आज देंगे, आज दे सकते हैं, फिर कल नहीं देंगे। तो दे, छुट्टी दे रहे, जो समझते हैं कि थोड़ी थोड़ी छुट्टी होनी चाहिए, वो हाथ तो उठाएंगे नहीं, क्योंकि शर्म आएगा। लेकिन अगर आप समझते हो कि थोड़ी सी छुट्टी होनी चाहिए, तो दादी को चिट्ठी लिख के दे देना बस, प्राइवेट, सबके आगे नहीं, पर्सनल में सिर्फ चिट्ठी देना, ऐसे नहीं कहना दादी 5 मिनट बात करनी है, तो टाइम
और ये अच्छा हो जाएगा ना। अच्छा, पीछे वालों ने क्या कहा? हाँ या ना? हाँ? बोलो, जोर से बोलो ना। देखो, सभी के फोटो निकाल रही है और सभी ना कर रही है और सभी का फोटो है और फिर करेंगे तो क्या करें? ये जो क्या निकालते हैं, कैसेट निकालते हैं, तो वो कैसेट भेज देंगे हम। तो आपने ना किया था, फिर क्यों किया? भेजें कि बेचने पड़ेंगी नहीं क्या? बेचनी पड़ेंगी, बेचनी पड़ेंगी। कि सेफ रहेंगे, सेफ रहेंगे पक्का? कि थोड़ा थोड़ा कच्चा, थोड़ा थोड़ा पक्का? क्योंकि उस दिन भी सुनाया, ये सीजन डायमंड जुबली का आरंभ करने वाली है। तो इस सीजन में बाप दादा विशेष आप लोगों ने तो कॉन्फ्रेंस का, भाषणों का, मेलों का बहुत प्रोग्राम बनाए, लेकिन बाप दादा इस डायमंड जुबली में एक प्रोग्राम मनाने चाहते। तो तैयार है मनाने के लिए? बाप दादा चाहते हैं कि डायमंड जुबली में जिस बच्चे को देखे, चाहे 2 वर्ष का है, चाहे 60 वर्ष का है, चाहे 2 मास का है, लेकिन चाहे टीचर है, चाहे स्टूडेंट है, चाहे समर्पण है, चाहे प्रवृत्ति में, लेकिन डायमंड जुबली के वर्ष में ये जो पवित्रता का पान का बीड़ा बाप ने उठाया है, आपने भी उठाया है, कि हम प्रकृति को भी पावन करें। ये संकल्प है कि बाप को कर
फोटो ही करती है, ऐसे रखते थे कहते हाथ आ गए, ऐसे नहीं करना। तो बाप दादा चाहते हैं कि सारे विश्व में हर एक बच्चा लगाव मुक्त, चाहे साधनों से, चाहे व्यक्ति से, साधनों से भी लगाव